दोस्तों कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आज एलईडी ब्लूटूथ स्पीकर की। उसके डिज़ाइन के बारे में बताऊंगा और उसके बारे में मैं आपको रिव्यू करूंगा। ये एक्चुअली मैंने कल ही ख़रीदा, अमेज़ोन से आया, मुझे डिलीवर हुआ है और इसके बारे में आज मैं बताने जा रहा हूँ आपको। ये एक्चुअली एलईडी है इसके अंदर और उसके बारे में क्वालिटी चेक और साउंड चेक बताऊँगा मैं आपको कि कैसे आप कर सकते हैं और क्या क्या इसमें फ़ंक्शन है। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए चलते शुरू करते हैं इस वीडियो को। लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। जी हाँ दोस्तों, ये है हमारा ब्लूटूथ स्पीकर जो मैंने अमेज़ोन से मंगाया है। ये है इसका प्ले बटन, इसे हम ऑन कर लेंगे। ब्लूटूथ मोड। ये देखिए दोस्तों, जैसे इसने बताया कि ब्लूटूथ मोड, क्योंकि हमने अभी इसमें कोई पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड वगैरह कनेक्ट नहीं किया हुआ है। इसमें ऑक्स केबल लगाने की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है और इसमें एफएम भी नहीं है। लेकिन दोस्तों मेन इसका जो पर्पस है वो है ब्लूटूथ का। तो ब्लूटूथ स्पीकर है इसमें और मैं आपको कनेक्ट करके बताऊँगा ब्लूटूथ स्पीकर से। ब्लूटूथ हमने ऑन किया यहाँ पर। दोस्तों अगर हम बात करें तो ये मोबाइल के लिए बहुत ही अच्छा एक डिवाइस है, गैजेट है आपके लिए। पोर्टेबल है, इजी टू कैरी है, इसका डिज़ाइन भी बहुत अच्छा है। ये आगे जैसे देख सकते हैं आप, हम ये इसने बता दिया कि कनेक्ट हो चुका है। हम इसे करेंगे बैक। ये एलईडी है दोस्तों, तो बहुत ही अच्छा है। ये इसका कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है। डिज़ाइनिंग आप देख सकते हैं कि राउंड है इसका। यहाँ पर आपको मिलता है ये प्ले बटन। प्ले करेंगे आप सॉन्ग को पॉज कर सकते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं, रिवाइंड कर सकते हैं। ये आपका चार्जिंग स्लॉट हो गया यहाँ पे। और ये होगी यूएसबी की ऑप्शन। यहाँ पर आप पेन ड्राइव कनेक्ट कर सकते हैं या कार्ड रीडर वगैरह लगा सकते हैं। और अगर आपने डायरेक्ट मेमोरी कार्ड लगाना है तो वो यहाँ पे लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों इसमें कुछ प्ले करके दिखाता हूँ मैं आपको। हम अपनी कोई वीडियो प्ले कर लेते हैं इसमें। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में जिसका नाम है डिजिटल सीरीज़। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ में जो बेल का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मैं आगे जो वीडियो अपलोड करूँ उसके बारे में आपको नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो ये दोस्तों आपने इसका साउंड चेक देखा, जो कि साउंड बहुत अच्छा है डिज़ाइन के हिसाब से। जिस तरह का इसका डिज़ाइन है, छोटा डिज़ाइन है, तो उसके हिसाब से जो इसका साउंड है वो बहुत अच्छा है। तो यही था दोस्तों, इसे आप अमेज़ोन पे बाय कर सकते हैं अगर आपने बाय करना है तो। मैं जो है इसका लिंक डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका इस वीडियो को देखने के लिए।